एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा है सनातन ब्रह्म परमेश्वर बेशक तेरा नाम सबसे उच्चा है सबसे ज़्यादा पवित्र है बेशक जो तेरी शरण में पहुचते हैं वे मंजिल को पाते हैं और जो तुझ से दूर भटकते हैं उनको तेरा रास्ता नहीं मिलता बेशक है परमेश्वर तू ही है भटके हुऊं को मंजिल तक पहुचाने वाला बेशक तू ही है देवताओं का दिव्य आत्माओं का इरिशियों का और पितरगणों का एक मात्र आराध्य देव नहीं है तेरे सिवा कोई दूसरा जिसकी कोई पूजा करें पूरण मासी का चांद निकला पूरण मासी का चांद निकला मेरी आँखों में अंधेरा सचे सजना प्रभ अबिनासी कब देखूं मुक तेरा हे सनातन पुरश मेरी आत्मा का प्रेम तो तुझसे लगा है आकाश में चंद्रमा निकला है पूरण मासी का चांद निकला है पर तेरी जुदाई ने मेरे दिल को अंधेरे से भर दिया है हे सचे प्रियतम हे सचे परमेश्वर वो वक्त कौन सा होगा जब मेरी आँखें तेरा दीदार करेंगी ए मेरे सचे बादशा मेरे सत गुरू मुझे उस मेरे सचे रब से मिला दे मेरा जीवन उदासियों में डूबा है मेरा जीवन दुखों में डूबा है खुशन के भूल मेरे जीवन में तो खिला दे तन मन वारों तेरे कदमों पे अपनी दुनिया वारों मैं तेरे कदमों पे ए मेरे सत गुरू अपनी दुनिया मैं तेरे कदमों पे वारता हूँ अपने तनमन में मैंने तिरे ज्ञान की रोशनी को पुजागर किया है मेरे सच्चे सत्गरो मुझे आशी सतो दुआ दो कि वो प्रभु परमेश्वर मेरी आत्मा को अपनी सेवकाई में सुविकार कर ले चांड सूरज तुझसे उजियार मांगें दोनो जहान तुझसे तेरा प्यार मांगें ऐ जमीन आस्मान के बादशाः ऐ तमाम मखलोग को पालने वाले परमेश्वर चांड और सूरज तुझसे उजाला मांगते हैं तुझसे मांग मांग के वो रोशनी को दुन्या को देते हैं दोनो जहान कुल मखलोग तुझसे तेरे प्यार को मांगती हैं तमाम आत्माइं जो तुने बनाए हैं वे तुझसे तेरे प्रेम को मांगती हैं तु ही बनावे तु ही मिटावे तु ही हसावे तु ही गरुलावे तु ही इस संसार को बनाता है इंसान के हस्ती को तु ही बनाता है और तु ही इसको मिटा देता है तु ही इनसान को हसाता है यानि सुक संपदाई देता है और तु ही इस हिर्दे को मिटाता है सीवा तेरे दूसरा कोई नहीं है जो इस दुन्या को चला सके तु ही बनावे तु ही इसको मिटा डालता है तु ही इनसान को हसाता है तु ही रुनाता है नजर महर की कर प्रभ साजन है मेरे सचे प्रेतम महर की एक नजर कर दे सफर आसान कर मेरा साजन मेरा ये जीवन का सफर जिन्दगी का सफर और इस जिन्दगी के बाद उस जिन्दगी का सफर तु आसान कर दे और ये आसान कब है जिसके साथ तु है जिस दिल में तेरा ख्याल है उसका रास्ता आसान हो जाता है उसे सहज में ही मंजल मिल जाती है अगर सफर में मेरे साथ मेरा यार चले तवाफ करता हुआ मौसमे बहार चले बहारें फूल खुशियां मेरा तवाफ करती हुए चले मेरी परिक्रमा करें अगर तू ऐ मेरे परवल दिगार मेरे साथ है तो तमाम दुनीचा जान के खुशियां मेरे साथ है अगर सफर में मेरे साथ मेरा यार चले तवाफ करता हुआ मौसमे बहार चले अगर नवाज रहा है तो यू नवाज मुझे कि मेरे बाद तेरे संग मेरा जिकर बार बार चले मैं रहूं या ना रहूं जब तेरा जुक्र हो तो मेरा भी जुक्र हो यह जिस्म क्या है एक कपड़ा उधार का है यह जिस्म यह शरीर यह जिस्म क्या है एक कपड़ा उधार का है यहीं सम्हाल के पहना यहीं उतार चले और परमेश्वर की रहो में कितने तरह की लोग आते हैं तरह तरह की लोग हैं कुई जटा बढ़ाता है कोई भशन लगाता है पर जब तक दिल में सच्छा प्यार उस मालक करना हो गुरू के चर्णों की भगती नहों गुरुम की आग्याकारिता हमारे हर्दे में नहीं होगा तो वो परमेश्वर भी हमसे खुश नहीं होता जटा बढ़ाने से कुछ नहीं होगा नदियों में नहाने से कुछ नहीं होगा जटा बढ़ाने से कुछ नहीं होगा नदियों में धाने से कुछ नहीं होगा सिरके नुडाने से कुछ नहीं होगा सांग दिखाने से कुछ नहीं होगा लाल पीले कपड़े पहन के लोग जादु गरी दिखाते फ़ड़ते जटा बड़ा रखे हैं उनको ऐसे एंठा और उनमेंसे पाने निकाल दिया कि गंगाजी बहरे हैं हमेशे जी है जोटी बात है माकारी की बात है परमेश्वर का जिकर नहीं करते हैं अपने एहनकार का जिकर करते हैं कि देखो हम कैसे सिद्ध हैं और ये ने जानते जिस सिर पे ये जटा लगी है, ये सिर एक दिन मुक्ति निमें गया है कीड़े मुकोरे इसको खाएँगे इन्सान की कित्जा हुआ था जटा बढ़ाने से कुछ नहीं होगा नदियों में नहाने से कुछ नहीं होगा सिर के मुलाने से कुछ नहीं होगा सांग दिखाने से कुछ नहीं होगा गुफ़ाओं में जाने से कुछ नहीं होगा भसं लगाने से कुछ नहीं होगा ये सारी चीजें तो इस वास्ते थी कि हम तनहाई में एकांत में कुछ वक्त गुजारें और उस मालिक को याद करें नहीं दिखाने के लिए दूसरों को दिखाने के लिए अपना रवजमाने के लिए कोई ऐसी कामा करें महत्माओं के वस्तर पहने और दिल चेंडाल जैसे हैं तो परमेश्वर इसको पसंद नहीं होता है न संसार के लोग ही इसको पसंद पूरते हैं वह अभिशातत आत्म बिन जाता है जटा बढ़ाने से कुछ नहीं होगा नदियों में नहाने से कुछ नहीं होगा सिर के मुलाने से कुछ नहीं होगा सांग दिखाने से कुछ नहीं होगा गुफाओं में जाने से कुछ नहीं होगा भसम लगाने से कुछ नहीं होगा अमरत तो है गुरू के हाथ में जिसे चाहवे धरे उसके हाथ में अमरत शान दे ईश्वरिय प्रकाश्त सत्गुरू से हमें प्राप्त होता है गुरू के ग्यान में जो चलते हैं गुरू के हुक्म में जो चलते हैं उनको आत्मा में शान दे दाप्त होती है जो कोई सुमरे प्रभु अविनासी वो खुद आप हो जाए अविनासी जो कोई उस अविनासी परमेश्वर की अराधना करता है उसका नाम जबता है उसके पवितर नाम का सिमरन करता है वहे खुद अजर अमर हो जाता है वो मेरा परवत वो मेरा किला है वो मेरा परदा वो आप इकला है वो परमेश्वर मेरा सरवुच्च है वो मुझे उच्चता परदान करता है उसकी निकटता में पहुँचके मुझे ऐसा महसूस होता है मैं बहुत उची पहाडी के उपर खड़ा हूँ वह परमेश्वर मुझे उचों से भी उचा बना देता है जब वो मुझे अपनी कोद में उठाता है बच्चे की तरह जब वो मुझे प्यार करता है तब वो मुझे उच्छता और अपना प्रेम परदान करता है वो मेरा परवत वो परवत की तरह है वो मेरा किला है वो मेरा सुरक्षा चक्र है किले में जैसे हैं कितने ही लोग हिफाज़त से रहते हैं इसी परकार तमाम आत्में जो उसके नाम को जबती हैं जो उस पे भरोसा रखती हैं वह परमेश्वर उनको अपनी शरण में अपनी सुरक्षा में दिये रहता है वो मेरा परवत वो मेरा किला है वो मेरा परदा वो आप इकला है वो मेरी बुराईयों को ढखे रहता है वो मेरे गुनाहों को ढखे रहता है वो मुझे दुनिया में और बाद दुनिया के मुझे शर्मसार नहीं होने देता वो मेरी शर्मिंदगी को ढखके रखता है वो मेरा परवत वो मेरा किला है वो मेरा परदा वो आप इकला है उस जैसा दूसरा कोई नहीं जो उसके नाम को लेते हैं जो उस पे भरोसा करते हैं वे अजर अमर हो जाते हैं भूत-परेतों की पूजा करने वाले मढने के बाद और जीते जीवी भूत-परेत जैसे लिखने लगते हैं देवताओं की पूजा करने वाले तरह-तरह के भोग विलास पानी के लिए उनकी पूजा करते हैं और फिर से इस दुनिया में आके गिरते हैं उनकी मुक्ती नहीं होती उसका हुकम जमी आस्मान पे चलता जमीन और आस्मान में उसी का हुकम चलता है किसी दूसरे का लिए उसका हुकम जमी आसमा में पे चलता दोनों जहान में वो मेरे संग संग चलता विश्वास करो वो परमेश्वर हमारे साथ साथ चलता है हम चलते हैं तो वो भी चलता है हम बैठते हैं तो वो भी बैठ जाता है गरम हवा उसको नहीं लागे जो नीवा होके उसके पग लागे जो मनुश्य उस परमेश्वर के शरण में जाता है और अभिमान नहीं करता बड़ा नहीं बनता और ना अपने बड़पन को दिखाता है दूसरों को जो छोटा नहीं समझता उस यक्ती को गरम हवा दुखों की हवाएं नहीं सपाता गरम हवा उसको नहीं लागे जो नीवा होगे उसके पग लागे जो नीचा निवाया होके रहता है परमेश्वर के चल्णों में पड़ा रहता है और उसकी कुल मخलूग हर इनसान कि सेवा और खिर्मत करने के लिए तैयार रहता है उस मनुश्य को दुख नहीं सपाते मेरा मन प्रभ प्रियतम में जागे क्यों ना सुनरे तो प्रभ को अभागे मेरा मन तो रात दिन उस परमेश्वर के प्रेम में जागता रहता है दुनियों में खोए हुए इंसान ए अभागे आदमी तो इस प्रभु परमेश्वर से क्यों नहीं अपने मन को लगाता वो ही मुक्त जो इसके ध्यान में लागा संसार का ध्यान छोगे जो परमेश्वर के ध्यान में लगा है वह मुक्त आत्मी है और दुनिया की जो बोली बोलता रहता है काँ काँ करता रहता है उसको कवा काग समझना चाहिए वो ही मुक्त जो उसके ध्यान में लागा दुनिया की बोली बोली है कागा रात दिन जो दुनिया की ही बातें परते रहते हैं कलह कलेश करते रहते हैं कड़वी जुबान बोलता हैं विए आदमी कोवेश से ले मेरा मनतो तुझ मेलेन करिबनती टेरा दास दिन रे प्रभव मेरा मनतो तुझ मेश मेलेन मेरा दास तेरा विनमरो सेवत तेरी च्वनमे तुझसे बिनते करता हूँ मुझे तो अपना बना ले और जो जो तेरा नाम लेते हैं जो नेकी के काम करते हैं अपना प्यार उनको तो प्रदान कर नाम रंग प्रेम की आग पे पकाया हे प्रभू तेरे नाम के रंग को मैंने तेरे प्रेम की आग पे पकाया है मेरे रब ने मुझे अपने रंग रंगाया उस मेरे परमेशुल ने मुझे अपने रंग में रंग लिया है तनसे गुरु सेवा मुख मे प्रभु नाम मुख में उस परमिश्वर का नाम रखो यानि हर वक्त उस परमिश्वर का सिमरन करते रखो मिलेंगे बरम पुरक भगवामन एक दिन पार बरम परमिश्वर जरूर मिलेगा जगत में दुखी फिरें लोग संसारी आँखों में माया की अंधियार आखों में तरशना का अंधकार है कामना का अंधकार है ऐसे संसारी लोग संसार में जगत में दुखी फिरते हैं गुरु उपदेश मन को लगाओ प्रभप्रीतम का प्रेमरस पाओ गुरु के उपदेशों पर विचार कर गुरु की बाणी को बार बार चिंतन करो उसका मना करो विचार करो गुरु उपदेश मन को लगाओ प्रभप्रीतम का प्रेमरस पाओ संतो वो ही सुहागन नारी जिसको प्यार करें प्रभु त्रिपुरारा वो ही आत्म सुहागन है जिसको वो तीनों लोक का स्वामी परमेश्वर प्यार करता है धरती से गगन तक मैंने फूल बिचाए कब प्रभ सेजन मेरे घर आए जमीन से आस्मान तक मैंने फूलों को बिचाया है प्राल्थन और सुम्रन के फूलों को मैंने बिचाया है कि वो प्रभ परमेश्वर मेरे घर किसी दिन आवेगा और मुझे गली से लगावेगा मुझे अत्मी बना देगा धरती से गगन तक मैंने भूल बिछाए कब प्रभसाजन मेरे घर आए मैं क्या जानू जोग सन्यास मैं क्या जानू जोग सन्यास साहिब तेरे मिलन की आस ना मुझे जोग का कुछ पता है ना सन्यास का कुछ पता है हे प्रभ, हे सनातन पुरुश मैं तो तेरे प्रेम में लीन हूँ तुझ से मिलने की मेरे मन में आस लगी है मैं बैठा दिल के हुजरे से तुझे आवाज देता हूँ दिल के हुजरे में बैठा हुआ मैं आत्मत तुझको हे प्रमेश्वर राद दिन आवाज देता हूँ मैं बैठा दिल के हुजरे से तुझे आवाज देता हूँ नहीं सुनता तो मेरे रब तुझे आवाज देता हूँ मैं बैठा दिल के हुजरे से तुझे आवाज देता हूँ नहीं सुनता तो रब मेरे तुझे आवाज देता हूँ खिड के खोलता हूँ चांद का उजाला आता है लिखता हूँ तेरा नाम तुझे आवाज देता हूँ गमे हिजरां का अंधियारा है घेरे हुए मुझकू तेरी जुदाई का दुख हे प्रभू तुझसे बिछुडने का दुख वो अंधकार बनके मुझे घेरे हुए है गमे हिजरां का अंधियारा है घेरे हुए मुझकू देखता हूँ मैं तारों को तुझे आवाज देता हूँ तुम्हारी याद दिल पे लाती है बर्बादियां क्या क्या खामोश बेजगां दिल से तुझे आवाज देता हूँ तुम्हारी याद दिल पे लाती है बर्बादियां क्या क्या खामोश बेजगां दिल से तुझे आवाज देता हूँ दिले वीराना में खनकती हवा चलती है रात भर तुझे सर जुकाए रात भर आवाज देता हूँ तु मेरे दर्द से ना आशना रहता है किसलिए तु मेरे दर्द से ना आशना अंजान जिस तु जानता ही नहीं तु मेरे दर्द से ना आशना रहता है किसलिए जाने किसलिए मैं तुझे आवाज देता हूँ ए मेरे हमनशी तेरे जैसा ना हो बदगुमा कोई तु संसार में हमें भेज कर हमें भूल गया हूँ ए मेरे हमनशी तेरे जैसा ना हो बदगुमा कोई मुझे तू नजर में नहीं लाता और मैं उम्र में तुझे आवाज देता हूँ मैं बैठा दिल के हुजरे से तुझे आवाज देता हूँ नहीं सुनता तु रब मेरे तुझे आवाज देता हूँ खुश्यों के फूल खिला दे बिगड़ा नसीव बना दे मेरे सत गुरु सचे बादशह मेरे रब को मुझे से मिला दे एक तु सचा तेरा नाम सचा झाल हो थार्पश हूं झाल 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 जो झाल झाल